अलीगढ़ स्कीम पेश करने वाले दो प्रोफेसर्स में से एक डॉक्टर अफजाल हुसैन कादरी ने 18 अप्रैल 1947 को कायद अज़म को एक मकतूब रवाना किया जिसमें वो लिखते हैं कि कांग्रेस की पाकिस्तानी सूबों को तकसीम करने की हालिया कोशिशों के बाद मैंने इन मामलों का एक मतलियाती तजिया तहरीर किया है जो इस खत के हमरा आपको रवाना कर रहा हूँ उम्मीद है कि आप इसका जायजा लेंगे अपने तजये में उन्होंने लिखा है कि कांग्रेस ने एक नए इकदाम की तशहर शुरू कर दी है जिसका मकसद पाकिस्तानी सूबा जात पंजाब और बंगाल की तकसीम है इस इकदाम का असल मकसद मुसलमानों की उन कोशिशों को निशाना बनाना है जो उन्होंने पाकिस्तान के हसूल के लिए की हैं मुसलमानों को अपने मकसद से पीछे हटे बगैर ऐसे तमाम इकदाम पर कड़ी और तनकीदी नज़र रखनी चाहिए आइए पहले तो तकसीम की बुनियादों का जायज़ा लें मुजा तकसीम का जायज़ा कुछ ये सूरत हाल पेश करता है पंजाब में अगर तकसीम के असूल को कबूल किया जाए तो अम्बाला और जालिंदर के सिर्फ ग्यारह डिस्ट्रिक्ट मुतासर होते हैं जबकि लाहौर मुल्तान और रावलपिंडी जिला के बकिया सोलह डिस्ट्रिक्स को छुआ भी नहीं जा सकता ग्यारह डिस्ट्रिक्स में हिंदुओं और सिख आबादी की सूरत हाल कुछ यूँ है डॉक्टर अफजान कादरी लिखते हैं कि पेश की गई टेबल के मुताबिक 11 डिस्ट्रिक्ट्स में से जालंधर और फिरोजपुर किसी भी बुनियाद पर पंजाब से अलग नहीं किए जा सकते बकाया नौ डिस्ट्रिक्ट्स में से चार डिस्ट्रिक्ट्स बहुत ज़्यादा मुतनाज़ हैं क्योंकि उनमें आबादी का तनासुब तकरीबन बराबर का है यूं बाकी रह जाने वाले पांच डिस्ट्रिक्ट्स में हिंदू आबादी की अक्सरियत सामने आती है डॉक्टर कादरी मजीद लिखते हैं कि सिखों की सूरत हाल बहुत अबतर है और अगर वह तकसीम की हिमायत करते हुए अपने आप को हिंदुओं के साथ शामिल करते हैं तो भी उनके अपने मसाइल हल तलब रह जाते हैं दर हकीकत पंजाब की तकसीम से वह अपने लिए कई मसाइल ख़ुद ही पैदा कर लेंगे जालंधर, फिरोजपुर अमृतसर लाहौर और गुरदासपुर को पंजाब से अलग नहीं किया जा सकता और ये भी मुशतबा है कि होशियारपुर और लुधियाना डिस्ट्रिक्ट्स तकसीम के हक़ में वोट डालेंगे अगर इस तरह की हाल बनती है तो सिखों को क्या हासिल होगा वो मुस्लिम पंजाब में महज अपनी पोजीशन को कमज़ोर करेंगे जहां उनके सकाफती और माशी मफादत हैं डॉक्टर अफज़ाल हुसैन कादरी बंगाल के बारे में लिखते हैं कि बंगाल में सूरत हाल किसी हद तक उलझी हुई है 1941 की इकतालीस की मरदमशुमारी की रिपोर्ट के मुताबिक हिंदुओं को तीन दर्जात में तकसीम किया गया है जो दलित हिंदू गैर तबकती हिंदू और तबकती हिंदुओं पर मुश्तमिल है कांग्रेस की बंगाल को तकसीम करने की कोशिश को सिर्फ तबकती हिंदुओं की हिमायत हासिल है जबकि बंगाल के किसी भी डिस्ट्रिक्ट में तबकाती हिंदू अक्सरियत में नहीं हैं अगर तबकाती हिंदू और गैर तबकाती हिंदू मतहद भी हो जाते हैं तो भी पेश करदा टेबल के मुताबिक बंगाल की सिर्फ छः डिस्ट्रिक्स को तकसीम के नतीजे में अलग किया जा सकता है आसाम में हिंदुओं की पोजीशन बहुत पेचीदा है पूरे आसाम में सिर्फ कामरप सीबा सागर और लाखिमपुर में हिंदू अक्सरियत है मज़ीद ये कि आसाम तीन कुदरती हिस्सों में तकसीम है जो ब्रह्मपुत्रा वैली सरमा वैली और पहाड़ों पर मुश्तमल है इस क़ुदरती तकसीम के अजला में कहीं भी हिंदू अक्सरीत में नहीं हैं उनकी पोजीशन इस टेबल से वाजे हो जाती है डॉक्टर कादरी अपने तजिएे का अख्ताम करते हुए लिखते हैं कि बजाहिर तकसीम बंगाल का मुतालबा इन इलाक़ों को पाकिस्तान में शामिल होने से नहीं रोकता और मुसलमानों को इन इलाकों की खुद मुख्तारी पर किसी सूरत कोई समझौता नहीं करना चाहिए हिंदुस्तान की मुकम्मल तकसीम का मुतालबा। नेशनल आर्काइव्स बरतानिया के रिकॉर्ड के मुताबिक दस्तूर साज़ इसम्बली के सदर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने 30 अप्रैल को प्रेस इंटरव्यू में ऐलान किया कि अगर हिंदुस्तान की तकसीम होनी है और मिस्टर जिना ने इस पर इसरार किया तो फिर ये बहुत भरपूर और मुकम्मल होनी चाहिए बशमूल पंजाब और बंगाल की तकसीम ताकि अख्तलाफात या तनाज़ की कोई गुंजाइश बाकी ना रहे अगर इसके लिए दिफाई क़वतों की तकसीम ज़रूरी हो तो वो भी की जाए और ऐसा जितना जल्द मुमकिन हो बेहतर होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने कहा ना तो कांग्रेस ना ही हिंदू और ना ही सिखों ने कभी हिंदुस्तान की तकसीम चाही, इस पर इसरार मुस्लिम लीग और मिस्टर जिनाही करते रहे हैं हिंदुस्तान की तकसीम से मतलब मुस्लिम लीग की लाहौर की क्रारदादा की याद दहानी कराते हुए जिसमें ज़रूरी इलाकई एडजस्टमेंट के साथ मुलिका ख़ों की हदबंदी और उन खत्ों से बाहर आज़ाद रियासतों के क्याम का मुतालबा किया गया जहाँ मुसलमान अक्सरियती तादाद में थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने कहा कि पंजाब और बंगाल की तकसीम उस कर्दादा के मुताबिक होनी है उस क़रादात के मुताबिक लीग किसी भी ऐसे खत्े को मुस्लिम जोन में शामिल करने का मुतालबा नहीं कर सकती है जो उनसे मुतफ़ नहीं हैं और जिनमें मुसलमान अददी तौर पर अक्सरियत में नहीं हैं अगर पंजाब और बंगाल के वो इलाक़े जहां मुसलमान अक्सरियत में नहीं हैं और वो मुस्लिम लीग की क़्यादात की तकमील का मुतालबा करें तो मिस्टर जिनाह किस मुंह से उन पर बदशिकनी का इल्ज़ाम लगा सकते हैं उन्हीं दो में से किसी एक राह का कर इंतखाब करना पड़ेगा अगर तकसीम पर इसरार किया गया तो ये सिर्फ उस बुनियाद पर हो सकती है जो दोनों फरीकों के लिए काबिल कबूल हो सिर्फ उन्हें ही नहीं मिस्टर जिना के इस बयान का हवाला देते हुए के पंजाब और बंगाल की तकसीम से सूबों की ज़िंदगी दरहम बरहम हो जाएगी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने कहा वो भूल जाते हैं कि हिंदुस्तान को तकसीम करने की बात करके वो सदियों के जुड़े रिश्तों और बहुत से कीमती तालुकात के उखाड़ पिछाड़ के जिम्मेदार बन जाते हैं नेशनल आर्काइस बरतानिया के रिकॉर्ड के मुताबिक 4 मई 1947 को कायद अजम ने अपने खिताब में बंगाल और पंजाब की तकसीम की मुखालफत करते हुए इर्शाद फरमाया मुझे प्रेस रिपोर्ट्स से पता चला है कि कांग्रेस ने अब इस बात पर जोर देना शुरू कर दिया है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के क्याम की सूरत में पंजाब की तकसीम हो जाएगी और हिंदू महासभा ने ज़बरदस्त प्रोपेगंडा शुरू किया है कि बंगाल को तकसीम होना चाहिए मैं ये बताना चाहूँगा कि इरादतन बहुत सी उलझने पैदा की गई हैं हिंदुस्तान की तकसीम का सवाल जैसा कि मुस्लिम लीग ने तजवीज़ किया है उस बुनियादी हकीक़त पर मबनी है कि यहाँ दो कौमें हैं हिंदू और मुसलमान और बुनियादी मकसद ये है कि हम अपने आबाई इलाक़ों में एक कौमी घर और कौमी रियासत चाहते हैं जो अक्सरतीबार से मुसलमान हैं और पंजाब सूबे सरहद सिंध बलूचिस्तान बंगाल और आसाम की छः इकाइयों पर मुश्तमिल हैं इससे हिंदुओं को अपना कौमी घर और हिंदुस्तान की कौमी रियासत मिल जाएगी जिसका मतलब बरतानवी हिंदुस्तान का तीन चौथाई हिस्सा है अब बंगाल और पंजाब को तकसीम करने का सवाल उठाया गया है किसी हकीकी मकसद के लिए नहीं नफरत और तरख़ी से मकलूब एक मनफी अमल के तौर पर क्योंकि उन्हें लगता है कि हिंदुस्तान तकसीम हो रहा है अब वो पहले तो बरतानवी हुकूमत और वाइसफाई के लिए मसाइल पैदा करना चाहते हैं दूसरे मुसलमानों को मुश्तल करके और बार बार ये बात दोहरा कर मुसलमानों को कटा फटा और मशक्शुदा या कुतरा हुआ पाकिस्तान मिलेगा ये चीख पुकार किसी ठोस उस पर मबनी नहीं है सिवाय इसके कि पंजाब और बंगाल की हिंदू अकलीत उन सूबों को तोड़ना चाहती है और उन्हीं सूबों में अपने ही लोगों को तकसीम करना चाहती है जैसा कि मैंने वाजह किया है कि हिंदुओं के अपने आबाई इलाक़े हैं जिसमें छः बड़े सूबे शामिल हैं महज इसलिए कि पाकिस्तान के सूबों में अकलीतों के एक तबके ने बरतानवी हुकूमत के साथ ये रविश अख्तियार की है उसे इसकी हमायत नहीं करनी चाहिए क्योंकि इसका मनती तौर पर नतीजा बरामद होगा कि दूसरे तमाम सूबों को भी इसी तरह तोड़ना पड़ेगा जो एक ख़तरनाक अमल होगा क्योंकि इस अमल को इख्तियार करना मतदों के टूटने का सबब बनेगा और इस वक्त के मुकाबले में मुस्तबिल में कहीं ज़्यादा खतरनाक सूरत हाल पैदा करेगा अगर इस तरह के अमल को अपनाया गया तो ये उन सूबों की इंतजामी, इंतज़ामीआशी और सियासी ज़िंदगी की जड़ पर हमला करेगा जो तकरीब एक सदी से इसी बुनियाद पर तरक्की याफ्ता हैं और ख़ुद मुख्तार सूबों की हैसियत से मौजूदा आइन के तहत काम कर रहे हैं ये वाज है कि अगर पाकिस्तान में हिंदू अकलियतें हिजरत करके अपने आबाई वतन हिंदुस्तान जाना चाहें तो उन्हें ऐसा करने की आज़ादी होगी और इसी तरह वो मुसलमान जो हिंदुस्तान से हिजरत करना चाहते हैं वो ऐसा करके पाकिस्तान जा सकते हैं और जल्द या बदेर आबादी का तबादला वक़ु पजीर होगा और पाकिस्तान और हिंदुस्तान की आइनी असमियाँ इस मामले पर ग़ौर कर सकती हैं और इसके नतीजे में पाकिस्तान और हिंदुस्तान में मुतल हुकूमतें जहां भी ज़रूरी और मुमकिन हो वहां आबादी का तबादला मौसर तरीक़े से अंजाम दे सकती हैं डॉक्टर अफजाल कादरी की इंतहाई खुशकुन और पुरुमीद तजियाती रिपोर्ट और कायद अज़म के इस अज़म के बावजूद के पंजाब और बंगाल की तकसीम उन्हें मंजूर नहीं है हमने देखा कि आने वाले दिनों में पंजाब और बंगाल की तकसीम अमल में आई और बाउंड्री कमीशन ने बहुत से वो इलाक़े भी भारत के हवाले कर दिए जहाँ पे मुसलमान अक्सरियत में थे ये तमाम तफसीलात हम इस वीडियो के दूसरे हिस्से में पेश करेंगे बहुत शुक्रिया